दोस्तों आज हम आपके लिए एक हेल्पफुल वीडियो लेके आए हैं। दोस्तों अगर आपके घर में छोटे-छोटे बच्चे हैं, उनको बार-बार खाँसी हो जाती है तो आपको कुछ नहीं करना है दोस्तों, आप सीधा मेडिकल स्टोर पर जाएँ, बोलें भैया एक मैकबेरी पीडी सिरप दे दो दोस्तों। इस सिरप को आपको अपने घर पर रखना है दोस्तों। जब भी खाँसी हो तो 2 साल से 5 साल के बच्चे को आप 2.5 से 5 एमएल तक पिला सकते हो दोस्तों, और 5 साल से 10 साल के बच्चों को 5 से 10 एमएल पिला सकते हो दोस्तों। और इस सिरप का उपयोग करने से पहले अपने फैमिली डॉक्टर या फिर किसी फार्मासिस्ट से सजेशन ज़रूर लें दोस्तों। सेल्फ से बिल्कुल भी उपयोग ना करें, ये शेड्यूल का ड्रग है दोस्तों।